बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम आपकी खिदमत में एक नई रेसिपी लेके हाज़िर हुए हैं। ये बनाना बहुत ही आसान है और बड़ी मज़ेदार बनती हैं। ये छोटी सी एक रेसिपी है जिसको हम आलू की टिक्कियाँ भी कह सकते हैं। इसको अक्सर हम अपने घर में लंच और डिनर में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं और ये बड़ी मज़ेदार बनती हैं। आइए मैं आपको बताता हूँ कि इस रेसिपी को बनाने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। तो चलिए मैं आगाज़ करता हूँ। हमने ये 1 केजी आलू ले लिए, इनको हमने अच्छी तरह बॉईल कर लिया और फ्रीज़र में रख के ठंडा कर लिया, ठंडे हो चुके हैं। और इसके साथ ही हमने बारीक काट लिए हैं हरी मिर्च और ये धनिया। इसके साथ हमने ये जो मसाला जात लिए हुए हैं जिनमें ये लहसुन पाउडर है 1 टेबलस्पून है और ये ज़ीरा है, हस्बे आप ज़रूरत इस्तेमाल करेंगे। और ये जो दूसरा है ये आपके पास चिली पाउडर है 1 टेबलस्पून और इसी तरह आपके पास नमक 1 टेबलस्पून और आपने हल्दी जो है वो भी डाल लेनी है। मैंने जो रेड चिली पाउडर है उसको कम रखा है क्योंकि मैंने हरी मिर्च भी ज़्यादा इस्तेमाल किया और मैंने साथ उसके लाल मिर्चें जो पिसी हुई होती हैं उनका मैंने भी पाउडर ले लिया, ये आप देख सकते हैं। ये हमने प्याज काट लिए हैं और इसके साथ हमने अदरक को भी थोड़ा सा पेस्ट बना लिया है। ये हमने साथ ब्रेड ली है, 2 स्लाइस हमने ब्रेड के जो है उसको अच्छी तरह से हमने पीस लिया है, ये उसके अंदर हम डालेंगे ताकि हमारी टिक्कियाँ जो है वो अच्छी तरह बन सके। और ये हमने अंडे का आमलेट बना लिया है ताकि उसमें टेस्ट अच्छा है। और ये हमने एक अंडा ले लिया, ये हम उसमें इस्तेमाल करेंगे। आइए हम अब इन सब चीज़ों को आपस में मिक्स कर लेते हैं। अब देख लें कि हमने प्याज और लहसुन को आपस में इसमें डाल लिया। इसके बाद हमने बारीक कटा हुआ धनिया और ये मिर्च ये इसमें हम डाल लेंगे। ये जो मसाला जात मैंने आपको बताए हैं वो मसाला जात हैं जैसे ज़ीरा, चिली पाउडर, हल्दी और लहसुन पाउडर, साल्ट, ये भी हम इसमें डाल लेंगे। इसको डालने के बाद जो हमने आमलेट बनाया था वो इसमें मिक्स अप कर लेंगे अच्छी तरह। ये जो ब्रेड के पीसेस हमने अच्छी तरह से मेल्ट किए थे वो इसमें डाल देते हैं और ये अंडा भी हम इसमें तोड़ के डाल देंगे। आपने इसकी मदद से अच्छी तरह आलूओं को पीस लेना है। ये आप देख रहे हैं बिल्कुल हमने अच्छी तरह आलू को सारे मसाला जात को अच्छी तरह मेल्ट कर लिया। एक तरीका मैं आपको बताता हूँ टिक्की बनाने का। अगर आपके हाथ से गोल टिक्की नहीं बन रही तो इस तरह का एक ढक्कन ले लें, उसमें आप इसको मटेरियल पेस्ट जो बना हुआ है उसको आप इस तरह इसके अंदर फिल करें। फिल करने के बाद यूँ पकड़ें, ये हाथ में रखें अपने और इस तरह से इसको निकाल दें। अब देख सकते हैं कितनी अच्छी टिक्की बनी है। इस तरह से आप टिक्कियाँ बना सकते हैं और बहुत ही गोल और अच्छी बन सकती हैं जिनकी अच्छी शेप होगी। ये हमने टिक्कियाँ बना ली हैं। ये मैंने ऑयल भी डाल दिया है। ऑयल का अच्छी तरह आप गर्म होने का वेट करें। जब गर्म हो जाए आप देख सकते हैं कि हमने आलू की टिक्कियाँ बना ली हैं और ये देख सकते हैं इनका प्यारा है। आज का डिनर हमारा आलू की टिक्कियाँ, साथ रायता पड़ा हुआ है और हमने सैलड तैयार किया है। नींबू का भी अपना एक टेस्ट होगा, हमने ये तैयार किया। तो आइए अपने दोस्तों से और अपनी गैदरिंग से आज जानते हैं कि उनको ये आलू की टिक्कियाँ कैसी लगी हैं और इनका टेस्ट कैसा है। जी इरफान भाई, कैसा टेस्ट है? भाई जी बहुत अला माशाल्लाह, बड़ा जबरदस्त टेस्ट है। ज़ोएब आप भी खा के बताओ।
जी बहुत ज़बरदस्त है। आलू की टिक्की हमने बनाई है, बनाने का तरीका भी हमने आपको बताया है। इसी के साथ हमें इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखें, खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह हाफ़िज़।